आपने कभी एक बड़ी चट्टान में अपना घर बसाने के बारे में सोचा है? थोड़ा स्टोनेज टाइप का कॉन्सेप्ट लगता है ना। आपको ये 3D प्रिंटर हाउस के बारे में तो पता ही होगा कि ऐसे यूनिक टेक्नोलॉजी हमें हमारा घर कम समय में और अपने अनुसार बनाने में मदद करता है। ऐसे ही यूरोप का एक 3D प्रिंटर हाउस अब सोल्ड आउट हो गया है। एक डच कपल इस घर को ओन करती हैं, एलेक्स ब्लॉक्स एंड हरीश टॉकर्स। नीदरलैंड के आइदेवर में लोकेट ये घर आइदेवर यूनिवर्सिटी के प्रोजेक्ट माइलस्टोन में आता है। दिखने में तो ये घर सिंगल स्टोरी घर एक बहुत बड़ी चट्टान जैसा दिखता है जो वहाँ के नेचुरल लोकेशन से घुल मिल जाता है, और इस घर को भी इसी पर्पज़ के लिए डिज़ाइन किया गया था कि टू सूट इस नेचुरल सराउंडिंग। इस घर के कंस्ट्रक्शन में 24 कंक्रीट एलिमेंट यूज़ किए गए थे। इस प्रोजेक्ट को प्लान और एग्जीक्यूट करने में पूरा 1 साल लग गया था, बट इस घर का 3D प्रिंटर बस कुछ 5 दिन में ही ख़त्म हो गया। मतलब 5 दिन के अंदर ही एक फुली कंस्ट्रक्टेड घर। वाह, अमेजिंग।